हेलो गाइस, वेलकम टू स्मार्टेक। बहुत से लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं PS5 लें या सिस्टम। अब PS5 में सिर्फ गेमिंग चलती है, बट अपने सिस्टम में क्या है, गेमिंग भी हो जाएगी, एडिटिंग भी हो जाएगी, रेंडरिंग भी हो जाएगी और ऑफिस के वर्क भी हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी PS5 का जो रेट है एक्चुअल में, वो रैम SSD बढ़ने की वजह से करीब 10 से 15 हज़ार रुपये बढ़ के आएगा। अभी तो आउट ऑफ स्टॉक है इंडिया में। उसी बजट में हम आपके लिए लेके आए एक सिस्टम जिसमें कंपनी यूज करने वाले हैं हम i5 का 12 जनरेशन 12400 6 GB का इसमें ग्राफिक कार्ड रहेगा DDR6, 4 फैन कैबिनेट, 610 GB का मदरबोर्ड, ब्राउन्स 80+ गोल्ड, 650 वाट पावर सप्लाई, 1 TB NVMe और 16 GB DDR4 रैम। अगर आपको भी इस तरह का कोई भी सिस्टम बिल्ड कराना तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा।